ये है HP के 420U कीबोर्ड एंड ये मैंने अंडर 700 रुपीज़ में परचेस किया है। बॉक्स में आपको मैनुअल एंड वारंटी कार्ड मिलता है। तो फाइनली ये रहा कीबोर्ड। ये लो प्रोफाइल कैटेगरी का कीबोर्ड है एंड सारी कीज चिकलेट स्टाइल में है। की के अंदर मेम्ब्रेन ऐसा कुछ है एंड की प्रेस भी काफ़ी अच्छा है इस प्राइस रेंज में। लेकिन इसमें कुछ कीज लूज भी है लाइक शिफ्ट एंड एंटर जैसी लार्ज कीज, तो इसकी वजह से टाइपिंग करते वक्त इरिटेट हो सकते हो। टाइपिंग एंड साउंड टेस्ट। अगर आप की लूज की थोड़ी बहुत साउंड को इग्नोर कर सकते हो तो नॉर्मल टाइपिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड इसमें मल्टीमीडिया एंड शॉर्टकट की का भी सपोर्ट है जिससे फंक्शन की को प्रेस करके यूज़ कर सकते हो लाइक वॉल्यूम, ब्राउज़र, ईमेल एंड फाइल एक्सप्लोरर। एंड राइट साइड पे ग्रीन कलर में LED इंडिकेशन है। बाकी कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है, बेंड नहीं होता है एंड टॉप सरफेस रफ मैट फिनिश में है। एंड ये वाइड 17 इंच है तो इतनी स्पेस रिक्वायरमेंट होगी कीबोर्ड के लिए। एंड बैक साइड में एडजस्टेबल लेग्स दिए हैं एंड USB एंड केबल की क्वालिटी ऐसी कुछ है, मुझे तो एवरेज ही लगी। एंड इसकी लेंथ है 1.4 मीटर एंड कीबोर्ड का वेट आप स्क्रीन पे देख सकते हो। बाकी बेसिक गेमिंग वगैरह भी इस कीबोर्ड में खेल सकते हो। तो अगर आपको ये कीबोर्ड एक्सट्रीमली टाइपिंग के लिए परचेस करना है तो इसे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत की लूज़ है, तो इसे सिर्फ नॉर्मल टाइपिंग एंड डेली यूज़ के लिए परचेस कर सकते हो।